एक लड़की को 10 करोड़ की लॉटरी लगी। कंपनी ने सोचा अगर अचानक बताया तो लड़की खुशी से मर गई, तो इसलिए कंपनी ने एक बूढ़े बाबा को ये काम सौंपा कि लड़की को ऐसे बताऊं कि वो मर न जाए। बूढ़े बाबा ने जाकर उस लड़की को कहा, सोचो अगर तुम्हें 10 करोड़ का इनाम लगे तो तुम क्या करोगी? लड़की खुशी से बोली, बाबा मैं आपसे शादी कर लूंगी और जिंदगी भर आपको प्यार करूंगी, और यही नहीं आधा इनाम भी आपको दे दूंगी। साला इतनी खुशी की ये सुनकर तो वो बाबा ही मर गया।